नमस्कार दोस्तों। तो इस वीडियो में मैं आपको पीसी बिल्ड बताने वाला हूँ जिसकी कॉस्ट है अप्रॉक्सीमेटली 25,000 रुपीज़ के आसपास। और ये पीसी जो है ये दरअसल आपके होम यूज़ या ऑफिस यूज़ के लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। गेमिंग के लिए आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने बनाया इसे होम या ऑफिस पीसी यूज़ के हिसाब से है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मदरबोर्ड ये प्रोसेसर ने चूज़ करा है इंटेल पेंटियम G4560। ये काफ़ी बेस्ट प्रोसेसर है बजट प्राइस में। तो ये काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर, ये काफ़ी बढ़िया चॉइस होगी। और प्राइसिंग जो है वेरी कर सकती है, मैं आपको केवल कंपोनेंट्स बता रहा हूँ। ओके, सो प्रोसेसर के लिए चूज़ करा है इंटेल पेंटियम G4560 7th जनरेशन। मदरबोर्ड की बात करें तो मदरबोर्ड के लिए मैंने चूज़ करा है गीगाबाइट का GA B250M DS3H मदरबोर्ड। काफ़ी बेस्ट मदरबोर्ड है। इसमें आपको 4 रैम के स्लॉट मिलते हैं, M.2 SSD का स्लॉट मिलता है, 6 SATA स्लॉट मिलते हैं। उसके अलावा 7/8 के स्लॉट्स हैं वो। उसके अलावा आपको PCIe स्लॉट्स मिल जाते हैं काफ़ी सारे। USB 3.0 के 4 पोर्ट पीछे मिलते हैं, तो और पीछे 2 USB 2.0 के पोर्ट मिलते हैं और USB 2.0 के 4 पोर्ट इंटरनल मतलब फ्रंट हेडर के थ्रू अवेलेबल है। तो ये काफ़ी बेस्ट मदरबोर्ड है। इसकी प्राइसिंग 6,000 थी जब मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया, बट वेरी कर सकती है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग स्टोरेज की। तो स्टोरेज के लिए सबसे पहली चीज़ तो हम लोगों ने सेलेक्ट करी है WD की SATA 1 TB की डेस्कटॉप इंटरनल हार्ड डिस्क ड्राइव। काफ़ी बेस्ट ड्राइव है ये। जो ब्लू कलर की इनकी हार्ड ड्राइव होती है वो वाली है। इसकी 7200 RPM की स्पीड है, काफ़ी बेस्ट हार्ड ड्राइव है। अब बात करते हैं SSD की। SSD भी मैंने चूज़ करी है जिससे हार्ड ड्राइव और SSD मिलके बेस्ट कॉम्बिनेशन दे परफॉर्मेंस का आपको आपके PC द्वारा। SSD के लिए मैंने चूज़ करी है WD की ग्रीन 120 GB की डेस्कटॉप लैपटॉप इंटरनल स्टेट सॉलिड स्टेट ड्राइव। ये ड्राइव जो है बेस्ट ड्राइव है जो इस प्राइस में आपको मिल सकती है। 7/3 सपोर्ट करती है ये ये ड्राइव बेस्ट ड्राइव है इस प्राइस रेंज में। अब बात करते हैं रैम की। रैम के लिए मैंने चूज़ करी है कोरसायर की वेंजेनेंस DDR4 4 GB की सिंगल चैनल वाली PCD रैम। ओके, काफ़ी बेस्ट रैम है। इसकी 2400 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड है। DDR4 रैम है, पूरा सपोर्ट करती है हम लोग के मदरबोर्ड को। ओके, बेस्ट रैम है इस प्राइस रेंज में। अब बात करते हैं हम लोग कैबिनेट की। कैबिनेट के लिए हम लोगों ने चूज़ करा है कोरसायर का स्पेक 01। बेस्ट कैबिनेट है दोस्तों जो आपको इस प्राइस रेंज में मिलेगा। एक फ़ैन इसमें पहले से प्री इंस्टॉल्ड आता है, LED फ़ैन एक प्री इंस्टॉल्ड आता है। इसमें आपको 2 ऑप्टिकल ड्राइव मिलती हैं। उसके अलावा अंदर काफ़ी स्पेस आपको मिल जाती है। काफ़ी बेस्ट वे में अपना सब फिट कर सकते हैं इसके अंदर। अब बात करते हैं हम लोग पावर सप्लाई की। दोस्तों पावर सप्लाई में मैंने चूज़ करी है कोरसायर की VS 450 वाट वाली पावर सप्लाई। हम लोगों की ये जो बिल्ड हम लोग बना रहे हैं इसके कंपोनेंट्स जो हैं अप्रॉक्सीमेटली वो पावर लेंगे 100 से 200 वाट के बीच में आई थिंक। तो इसके लिए बेस्ट रहेगा ये कोरसायर का VS 450 वाला पावर सप्लाई। ओके, अब आखिर में बात करते हैं ऑप्टिकल ड्राइव की। तो फाइनली जो ऑप्टिकल ड्राइव है जो कि एक ऑप्शनल है कि मतलब आप रखना चाहे तो रख लीजिए, अपने केस में वरना नहीं रखिए। आप एक्सटर्नल भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे इंटरनल रखनी है तो इंटरनल के लिए मैंने चूज़ करी है LG की GH24 NSBO DVD राइटर वाली हार्ड ड्राइव। ये मुझे बेस्ट हार्ड ड्राइव लगी। इसके अलावा आप एसोस की भी ले सकते हैं, लेकिन एसोस की हार्ड ड्राइव में आपको SATA केबल्स नहीं मिलती हैं और माउंटिंग स्क्रू भी नहीं मिलेंगे।
जैसा कि मैंने अमेज़ोन के रिव्यू में देखा है, तो इसलिए मैंने LG की ये वाली ड्राइव चूज़ करी है। ओके, सो हम लोग की प्राइस इस बिल्ड की अप्रॉक्सीमेट 26 या 27,000 हो सकती है। अगर आप आज की डेट में सबकी नई प्राइसिंग देखें, सबकी प्राइसिंग कम हो चुकी है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो ओके, सो शुक्रिया। ये बिल्ड काफ़ी बेस्ट रहेगी आपके होम यूज़ के लिए या आप ऑफिस यूज़ के लिए, क्योंकि होम ऑफिस यूज़ में आपको ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ती है इतनी, क्योंकि गेमिंग उसमें उतनी नहीं होती है, छोटी मोटी होती है जो बिना ग्राफिक्स कार्ड की हो जाती है। तो दोस्तों, शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बने रहिए मेरे साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।